रमन भाई, सारे भाइयों ने तो आप सभी जानते हैं हम लोग मिनी ट्रैक्टर बना रहे हैं। मिनी ट्रैक्टर का डे 8 देख सकते हैं। आगे का हब का काम चल रहा है और ये हब का काम कंप्लीट कर ग्लोबल एक्सल और आगे का सब कंप्लीट करती है। देख सकते हैं पूरा फिनिशिंग से और दम फ्री मुड़ रहा है। दम भाई एक नंबर काम हुआ है और देख सकते हैं हैंडल कितना फ्री मुड़ रहा है। और डे 9 में हम लोग स्टीयरिंग का काम कर देंगे और पूरा आगे का काम कंप्लीट हो जाएगा। और हम आप लोग जानते ही हैं निशु भाई का बागट बिल्ला बनने जा रहा है पहली बार अपने हाथों से। तो आपसे ये अनुरोध है कि रोहित देसवाल भाई भी तय करो। रोहित देसवाल भाई हम लोग को देखो थोड़ा सा मेहनत कर, बहुत मेहनत लग रहा है। सपोर्ट थोड़ा सा एक कमेंट कर दो भाई, आपसे एक कमेंट मांग रहे हैं बस भाई, सपोर्ट दिखाना बस एक कमेंट।